नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ राजन। मेरी तरफ से आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप देख सकते हैं मेरे सामने एक हायर के टॉप लोड वॉशिंग मशीन है और ये 10 kg का वॉशिंग मशीन है। तो दोस्तों देखिए, ये जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन का ड्रम बहुत ज़्यादा हिल रहा है, बहुत ज़्यादा शेक हो रहा है। तो दोस्तों, ये जो ड्रम है, ड्रम इतना ज़्यादा क्यों हिल रहा है और हिलने से आपको मशीन में क्या दिक्कत हो सकती है, आज मैं सारे कॉन्सेप्ट क्लियर करने का कोशिश करूंगा। तो दोस्तों देखिए, जिन लोगों के घर में वॉशिंग मशीन है, कभी ना कभी ये समस्या आपको सामने आएगी। हो सकता है 1 साल पहले, हो सकता है 5 साल बाद। ये जो समस्या आपको कभी ना कभी ये वॉशिंग मशीन में दिखेगा। तो दोस्तों फिलहाल देखिए, ये जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन में मैंने ये जो कपड़ा है, कपड़ा इसमें डाल दिया है ताकि ये अच्छी तरह वॉश हो सके और इसका प्रॉपर ये फाइंड आउट हो सके। तो दोस्तों देखिए, ये जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन आपको देखना पड़ेगा कि अनलोड स्थिति में क्या हाल है और लोड स्थिति में वॉशिंग मशीन का रिजल्ट दे रहा है। आपको ये दोनों कंपेयर करना पड़ेगा। अगर आप दोनों कंपेयर कर लेते हैं तो आपको ये समस्या, ये प्रॉब्लम जो है, प्रॉब्लम फाइंड आउट करने में काफ़ी मुश्किल होगी। वरना आपको अनलोड स्थिति में मशीन अच्छे से चलेगी और लोड स्थिति में मशीन अगर ठीक से नहीं चलता है तो आपको उस स्थिति में आपको ये काम लेना है। क्योंकि दोस्तों देखिए, जब वो एक मशीन वॉश कर रहा होता है, उसके अंदर काफ़ी लोड होती है, कपड़ा होता है, पानी होती है। ये जो पानी और कपड़ा की लोड होती है, ये लोड के वजह से वॉशिंग मशीन ये ठीक से काम नहीं कर पाता है। तो दोस्तों फिलहाल देखिए, जो वॉशिंग मशीन है, इस वॉशिंग मशीन में कपड़ा अभी वॉश हो रहा है। वॉश होते समय आप देख सकते हैं जो ड्रम है, ड्रम कितना ज़्यादा ये शेकिंग हो रहा है, कितना ज़्यादा हिल रहा है। तो दोस्तों देखिए, ये जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन जब भी वॉश होता है तो इतना ज़्यादा ये ड्रम पूरा नहीं हिलता है। जो उसका पल्सेटर है, पल्सेटर ये हिलता है। पल्सेटर जो है शेकिंग होता है, पल्सेटर वॉश कर रहा होता है। पर इसका जो पूरा ड्रम है, पूरा ये ड्रम में हिल रहा है, पूरा ड्रम में शेकिंग हो रहा है, इधर उधर ये हिल रहा है। तो दोस्तों, ये जो वॉशिंग मशीन है, इस वॉशिंग मशीन में क्या प्रॉब्लम है, मैं आपको प्रॉपरली फाइंड आउट करके दिखाऊंगा और साथ में दिखाऊंगा ये जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन में क्या समस्या हो सकती है, इसमें कौन से कंपोनेंट खराब होने की वजह से वॉशिंग मशीन में इस तरीके का प्रॉब्लम आ सकता है। हो सकता है आपके पास हायर का वॉशिंग मशीन है, हो सकता है गोदरेज के, वोल्टास के और सारे जो कंपनी है और सारे कंपनी के वॉशिंग मशीन भी हो सकते हैं आपके पास। तो दोस्तों, अगर सेम प्रॉब्लम आपके वॉशिंग मशीन में दिख रहा है तो आप समझ लीजिए कि आपके वॉशिंग मशीन में सेम प्रॉब्लम आ गया है। तो दोस्तों, सेम प्रॉब्लम का है, सेम प्रॉब्लम मैं आपको अभी फाइंड आउट करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों, उम्मीद है कि अगर ये वीडियो आप लोगों के पास अच्छा लगता है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। आपके फेसबुक, व्हाट्सएप, सोशल साइट में शेयर करें ताकि इसी जानकारी आपके फ्रेंड्स को मिल सके और फ्रेंड भी इस जानकारी को लाभ उठा सके। तो दोस्तों देखिए, ये जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन जब स्पिन में आता है, स्पिन में आते समय आप देख सकते हैं जो 3 मिनट का स्पिन का टाइम है, 3 मिनट स्पिन टाइम में ये जब स्टार्ट होता है, स्टार्ट होते समय जो ड्रम है, ड्रम वॉशिंग मशीन के बॉडी में ये जगह संघर्ष होती है, बॉडी के साथ टच होता है, टकराव हो जाता है। तो दोस्तों, इस स्थिति क्यों आता है? इस स्थिति आ सकती है आपको अनबैलेंस की वजह से। पहला होता है अनबैलेंस और दूसरा होता है सस्पेंशन रॉड। अगर इसमें अनबैलेंस भी होता है और सस्पेंशन रॉड भी खराब होता है, ये 2 वजह से आ सकता है। तो फिलहाल इस मशीन में अनबैलेंस के कोई गुंजाइश नहीं, कोई चांस नहीं है। तो बाकी का जो सस्पेंशन रॉड है, सस्पेंशन रॉड देखेंगे कि सस्पेंशन रॉड सही तरीके से है या नहीं और ये ठीक है या फिर ये ख़राब हो चुका है। तो दोस्तों देख सकते हैं जो टॉप लोड वॉशिंग मशीन है, इसमें अभी ये 4 सस्पेंशन रॉड आपको देखने को मिलेगा। इस तरीके के 4 आपको सस्पेंशन रॉड देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं ड्रम के अंदर निचले हिस्से में ये जो सस्पेंशन रॉड है, सस्पेंशन रॉड इसमें हैंगिंग किया गया है और देख सकते हैं ये भी एक रॉड है। ये
चारों दिशा में 4 ये सस्पेंशन रॉड दिया जाता है ताकि ये जो ड्राम है, ड्राम ये सस्पेंशन रॉड के ऊपर माउंट हो सके। तो दोस्तों, और ये जो सस्पेंशन रॉड होती है, सस्पेंशन रॉड का काम होती है, सस्पेंशन रॉड जो ड्राम है, इस ड्राम को पूरा बैलेंस करना। और जो सस्पेंशन रॉड चारों दिशा में होती है, इसका जो लेबल है, लेबल बराबर हिस्सों में होता है। अगर ये सस्पेंशन रॉड ये कि या दो फिर ख़राब हो जाता है तो इसका जो ड्राम के बैलेंस है, ड्राम हो सकता है एक तरफ ये ज़्यादा झुक जाएगा और एक तरफ ये नहीं झुकेगा। तो दोस्तों, अभी मैं आपको ये सस्पेंशन रॉड खोल कर दिखाऊंगा इस सस्पेंशन रॉड की क्या खराबी आया है। तो दोस्तों देखिए, ये जो सस्पेंशन रॉड है, सस्पेंशन रॉड के अंदर जो एक स्प्रिंग होती है, ये स्प्रिंग बिल्कुल ये ख़राब हो चुका है, बिल्कुल लूज हो चुका है। और ये जो सस्पेंशन रॉड के स्ट्रेंथ है, जो इसमें मजबूती है, इस मजबूती अभी नहीं है, मजबूती अभी बिल्कुल लूज हो चुका है। लूज होने की वजह से ये जो ड्राम है, ड्राम ये इसमें काफ़ी शेक होती है। ये जो रॉड है, सस्पेंशन रॉड, ये पकड़ नहीं पा रहा है और इसमें कोई भी अभी इसमें सामर्थ्य नहीं है जो इस ड्राम को बैलेंस करे। जब भी ये वॉशिंग मशीन चल रहा होता है तो सस्पेंशन रॉड उसके स्ट्रेंथ ना होने के वजह से ये सस्पेंशन रॉड इस ड्राम के जो लोड है, लोड ले नहीं पा रहा है। इसके वजह से जब ये ड्राम वॉश होता है स्पिन में जाके, स्पिन में जब ये ड्राम चला जाता है तो भी ये जाके बॉडी के साथ संघर्ष होता है, टकराव हो जाता है। तो दोस्तों देखिए, जो सस्पेंशन रॉड है, सस्पेंशन रॉड आसानी से घूम रहा है और देखिए अप एंड डाउन हो रहा है। जब ये बिल्कुल ठीक रहेगी, जब ये प्रॉपर ठीक रहेगा, स्प्रिंग का जो स्ट्रेंथ है, स्ट्रेंथ आप 2 उंगली से या फिर एक हाथ से उसे आप अप एंड डाउन कर नहीं पाएंगे। ये नामुमकिन है एक हाथ से अप एंड डाउन करना। तो दोस्तों देखिए, अभी ये मेरा बाएं हाथ है, बाएं हाथ से आप देखिए मैं सस्पेंशन रॉड को आसानी से घुमा सकता हूँ, आसानी से अप एंड डाउन कर सकता हो। तो आप इससे समझ लीजिए कि ये जो सस्पेंशन रॉड है, सस्पेंशन रॉड ये बिल्कुल बेकार हो चुका है। बेकार होने की वजह से इसके अंदर जो स्प्रिंग होती है, इस स्प्रिंग में कोई भी शक्ति नहीं है, कोई भी सामर्थ्य नहीं है, कोई भी मजबूती नहीं है। इस मजबूती ना होने की वजह से देखिए मेरे बाएं हाथ से जो सस्पेंशन रॉड है, सस्पेंशन रॉड आसानी से अप एंड डाउन हो रहा है। तो दोस्तों, अप एंड डाउन होने का वजह है इसके अंदर जो स्प्रिंग होती है, जो ऑयल होती है, वो एकदम से बेकार हो चुका है, एकदम से ये सस्पेंशन रॉड ख़राब हो चुका है। तो दोस्तों देखिए, अभी मैंने इस सस्पेंशन रॉड को दोबारा वॉशिंग मशीन में सेटअप कर लिया है। सेटअप करने के बाद अभी मशीन को पूरा सेट किया है। सेट करने के बाद मैं अभी चला के दिखाऊंगा पहले की स्थिति और अभी की स्थिति में क्या फ़र्क आपको देखने को मिलेगा और क्या इसमें परिवर्तन आया है। थोड़ा बहुत आपको परिवर्तन मिलेगा पर उतना ज़्यादा परिवर्तन नहीं मिलेगा। और जो सस्पेंशन रॉड है, सस्पेंशन रॉड बिल्कुल ख़राब हो चुका है। अगर आप इस मशीन को 100% ठीक करना चाहते हैं या फिर आपकी घरों में जो भी वॉशिंग मशीन है, जिस कंपनी की वॉशिंग मशीन है, अगर आप उसे परमानेंट सोल्यूशन चाहते हैं, ठीक करना चाहते हैं, तो ये जो सस्पेंशन रॉड होती है, टॉप लोड वॉशिंग मशीन के सस्पेंशन रॉड को आपको ये रिप्लेस करना पड़ेगा, परिवर्तन करना पड़ेगा। तो दोस्तों देखिए, जो सस्पेंशन रॉड है, सस्पेंशन रॉड रिप्लेस ही इसमें एकमात्र माध्यम है ताकि ये वॉशिंग मशीन ठीक हो जाए। तो देखिए, फिलहाल ये जो वॉशिंग मशीन अभी स्पिन में गया है, स्पिन में जाके देखिए ये दोबारा बंद हो गया है। ये जो वॉशिंग मशीन का ड्राम है, ड्राम जगह बॉडी के साथ संघर्ष हुआ है, टकराया है। टकराने की वजह से जो सेफ्टी स्विच है, सेफ्टी स्विच ये वॉशिंग मशीन को कमांड देता है पीसीबी को, और पीसीबी इसका लाइन बंद कर देता है। फिर देखिए अभी स्टार्ट हुआ है और देखिए अभी ये थोड़ा बहुत अच्छा से चलेगा। ये 3 मिनट तक ये प्रॉपर सर्विस देगा। उसके बाद ये जो प्रोग्राम है, प्रोग्राम फिनिश कर देगा। पर आपको ये जो मशीन है, मशीन अगर इस तरह चलता है तो आपके जो ड्राम है, ड्राम में ये बहुत ज़्यादा नॉइस होगी, इसमें वाइब्रेशन क्रिएट करेगा। तो सबसे आसान आपको तरीका है इस सस्पेंशन रॉड को रिप्लेस कर देना। रिप्लेस कर देने से आपको जो वॉशिंग मशीन का दिक्कत है, जो वॉशिंग मशीन वाइब्रेट होता है, वाइब्रेशन होती है, बहुत ज़्यादा में नॉइस होता है, ये जो सारे प्रॉब्लम आपको एक बार में ही ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों, ये वीडियो आप लोगों के पास कैसा लगा आप मुझे नीचे कमेंट कर बताइए। अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें।